Hi, dear viewers. A very good welcome to you. I डॉक्टर अजय कुमार। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं अपने कफ सीरीज में सेकंड मेडिसिन के बारे में। पिछले एपिसोड में हमने कलिकार्ब की चर्चा की थी और आज हम दूसरे मेडिसिन की चर्चा करेंगे। हम एक केस देखते हैं जिसमें एक बच्ची 22 साल की बच्ची है, वो कफ से परेशान है या she has been suffering from cough since 1 month, and the cough had started ever since she had taken exposure in AC of the train. And it all started with slight coryza. There was nasal discharge, and thereafter cough started. Still, there is sign of some running nose, but that is very very minimum. एंड द कफ इज मोर प्रोमिनेंट। द कफ इज वेरी पैरोक्सिजमल और खांसते खांसते उसकी उल्टी हो जाती है, उसके पेट में दर्द होता है। उसके कफ जो है वो खांसी जो है वो चलने से, खाना खाने से, बोलने से, हंसने से, पंखा चलने से बढ़ जाती है। एंड ही डिजायर टू लाई डाउन in when she is in rest, she is much better. So this is all the in nutshell the presentation of that case, and on this basis I prescribed her Rumex, and after single dose of Rumex the entire episode of the cough was vanished like anything. This is, dear friend, this is a very beautiful medicine for cough. एंड पर्टिकुलरली जब ठंड में, जब अधिक ठंड पड़ रही है और ठंड में जैसे बर्फ़ पड़ रही है, बर्फबारी हो रही है और आपको ठंड लग गई, तो इन र्यूमेक्स क्या होता है ना कि इंटायर रेस्पिरेटरी ट्रैक वेरी वेरी सेंसिटिव हो जाता है और उसको थोड़ा सा भी ठंड लगता है, थोड़ा सा भी उसे जब सांस आप लेते हैं, ठंडी हवा की सांस लेते हैं, ठंडी हवा जब जाती है तो आप उसमें देखेंगे कि उसकी खांसी उठ जाती है। आप हवा चल रही है, जहाँ ठंडी हवा चल रही है, आप रूम में हैं, गर्म रूम में हैं, आप बेटर हैं, जैसे ही आप रूम से बाहर गए, ठंडी हवा गई, ठंडी हवा का आपने सांस लिया तो वो उससे आपकी खांसी बढ़ जाएगी। उसी तरह बोलने से और हंसने से, खाने से खांसी बढ़ जाती है। इसका कारण यह है कि द रेस्पिरेटरी ट्रैक, the mucous membrane of the respiratory tract, particularly in the nasopharyngeal region, becomes very very sensitive, and that's why it gets irritated very easily. और इसकी खांसी भी जो होती है, that arises from tickling in the throat, larynx, tickling in the larynx, इसमें hoarseness भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह के ठंड लगने से जब आपकी नेजल पैसेज में सेंसिटिविटी बढ़ जाए और जब आप तेज हवा, जब आप सांस डीप ले रहे हैं तो खांसी उठ जाए, ओपन एयर में आपकी खांसी उठ जाए, तो आप चेक करें कि जब आप नाक पे रुमाल रख ले रहे हैं या ढक ले रहे हैं तो आपकी खांसी कैसी है। यदि आप बेटर है तो think about Rumex. Rumex is a guaranteed medicine in such condition. पेशेंट इसमें खांसी से बचने के लिए पूरा सर नाक को ढक के रखना चाहता है और पेशेंट, र्यूमेक्स का पेशेंट आपको चिली पेशेंट देखने को मिलेगा। एक दूसरा केस मैं बताता हूँ। मुझे 60 साल की महिला को देखने का मौका मिला था। मुझे याद है कि उसकी खांसी काफ़ी परेशान कर रही थी और वो आ नहीं सकती थी, तो उसे मुझे देखना जाना पड़ा और मैंने देखा कि वह लेडी जो है लेटी हुई है, राइट साइड में लेटी हुई है और वो पूरा के पूरा अपने बदन को ढकी हुई है, सिर्फ नाक भर जगह खुली हुई है, माथा को भी ढकी हुई है, चारों तरफ से खिड़की बंद है, जाड़ा का मौसम है। खांसी हो रही है तो उसकी खांसी से कफ भी निकल रही है, नाक से भी कभी कभी उसको म्यूकस डिस्चार्ज हो रहा है। और जब मैंने पूछा तो उसने बताया कि जब वो नाक पर
कुछ कपड़ा रख ले रही है या कुछ ओढ़ ले रही है तो उसकी खांसी में आराम हो रहा है। तो दिस वाज ए क्लियर कट इंडिकेशन ऑफ रूमेक्स एंड ऑन दिस बेसिस रूमेक्स वाज प्रिस्क्राइब्ड। रूमेक्स क्लियर द केस। आप देखेंगे कि देयर इज ए एनालॉजी ऑफ दिस इन द स्किन सिम्टम ऑल्सो। इसलिए रूमेक्स के पेशेंट को इचिंग भी होती है अगर वो अनड्रेस करता है। उसके स्किन की सेंसिटिविटी कोल्ड के प्रति इतनी है कि जैसे वो अनड्रेस करेगा उसकी इचिंग बढ़ जाती है। सो दिस इज ऑल्सो रिमार्केबल कंडीशन ऑफ रूमेक्स in skin symptom. So in all such condition where the mucous membrane is affected, particularly of nasopharyngeal region, mucous membrane is affected and becomes very sensitive to cold, you think of a few medicines like Hipersulf, Calicarb, and Rumex. In Hipersulf you will see that the sensitivity to cold air is so much that even slight opening of door or slight opening of window, the person will become sensitive to that, and he would cough. But the cough of Hipersulf, in most of the cases you feel that there is a rattling cough and the cough is not coming out. उसका पूरा सिस्टम जो है ना वीक हो जाता है और उससे कफ बाहर निकलने में कठिनाई होती है। In Rumex, you will not find such condition, because in Rumex, when the patient coughs, he can easily expectorate, and in some cases you will find dry cough also, hoarse cough also. The Rumex cough starts originate from the region of larynx और throat, जहाँ पे tingling type का आपको sensation होगा, and the cough, irritating type of cough will start up. So this is all about the Rumex. I hope that this is the short presentation of Rumex, particularly in respect of cough. मैं समझता हूँ कि कफ के केसेस इसके बाद आप लोग जब देखेंगे और र्यूमेक्स का केस रहेगा तो आप र्यूमेक्स को इजीली पहचान लेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग मी। Do like, subscribe, share, do comment on the video. Thank you very much. Hoping to meet you again very soon. Thank you.